तो राम रामा सर भैया ना। तो भाइयों मैं सुबह जल्दी उठ गया यार, इसके ऊपर मज़ा ना यार। सर हमारे थे, मम्मी ने मुझे काम के लिए भेज दिया, मैं दुकान पे आ गया, सामान लेके वापस घर पे आ गया। घर पे आ गया थोड़ा सीरियस वीरियस होकर ऊपर छत पे चला गया और वीडियो बनाया थोड़ी। और यहाँ पे पानी पूरी भूख लग रही थी यार, तो मैंने कहा पानी पूरी खा के आते। तो हम यहाँ पे आके पानी पूरी खाए, हमने दबा के 2-3 प्लेट मारी और यहाँ से जल्दी से पानी पूरी खा के हम यहाँ से निकल गए। यहाँ से निकल कर हम घर पे चले गए वापस। घर पे यार हमारे यहाँ पे कुर्सियाँ थोड़ी कंफर्टेबल नहीं लग रही थी, तो इसके अंदर जाकर तो इसके अंदर बहुत सारा वो क्या है ना, रस्सियाँ वस्सियाँ फंसी थी। उसको निकाला और उसमें थोड़ा ऑयल डाला, क्योंकि इसमें थोड़ा जंग भी लग रहा था। उसमें ऑयल डाला तो ऑयल से सही हो गई। और यहाँ मैं ट्यूशन निकल गया, ट्यूशन पढ़ने के लिए। और यहाँ ट्यूशन निकलने के बाद राम राम